जय हिंद दोस्तों। आज मेरे साथ है श्रीराम शाहपुरकर और साथ साथ है गंगाराम करके। और मैं बोल रहा हूँ हमा धर्मा एनिमल रेस्क्यू टीम की तरफ से। कि आज भी एक एक्सीडेंट हुआ है जैसे रोड पे हाईवे पे NH4 हाईवे पे इंडालको के पास। सो अभी एक बंद तो नहीं हो रहा है, तो जब जितने भी एनिमल लवर्स हैं और एनिमल प्रेमी हैं तो वही सजेस्ट करें कि कैसे ये हम लोग बंद कर सकते हैं। तो जो हमारा पेज है हमा धर्मा एनिमल रेस्क्यू टीम के पेज पे सब लोग कमेंट्स करें कि हम लोग ये कैसे बंद करें। साथ साथ ये आप देख सकते हो कि कैसे इसका एक्सीडेंट हुआ है। जो बैल है बीच रास्ते में पड़ा था, तो किसी एनिमल लवर्स ने इसको साइड में लेके हमको कॉल किया कि आप इसको रेस्क्यू कीजिए। तो अभी इसको जो ट्रीटमेंट होने के बाद में गंगाराम करके उन्होंने अडॉप्ट किया उसको। आज ये ऐसे कितने अडॉप्ट करेंगे और कितने हम लोग बचाएंगे, या आप भी सजेस्ट करिए दोस्तों। जय हिंद।